ऐसे छींके आने का मतलब ये नहीं कि आपको कोई जानू मानू याद कर रहा है, बल्कि ये छींके इसलिए आती हैं कि जब कोई डस्ट या कोई पार्टिकल आपके नाक के रास्ते अंदर चला जाता है तो ये पार्टिकल आपकी नाक में मौजूद सीलिया को कूची कूची करने लग जाता है। सीलिया हमारे दिमाग को एक पैगाम भेजता है कि जल्दी से इन पार्टिकल को रिमूव किया जाए। इसके बाद दिमाग बॉडी को एक सिग्नल भेजता है कि छींक पैदा करके इनको बाहर फेंका जाए। इसलिए फिर लंग्स अपने अंदर बहुत सारी हवा भर लेते हैं और एक साथ बाहर निकालने से पहले आपकी जबान ऊपर की तरफ चिपक जाती है और आंखें बिल्कुल बंद हो जाती हैं। इसलिए अगर आप इसे रोकने की कोशिश करेंगे तो आपका पत्ता हमेशा के लिए कट सकता है।